ओके, वंस अगेन अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। हियर वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज GPRS। ओके, एंड लेट मी शो यू द सिलेबस फर्स्ट, बिकॉज दैट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू पीपल टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट वी आर लर्निंग एंड वेयर वी आर राइट नाउ। ओके, सो अकॉर्डिंग टू द सिलेबस वी आर इन सेकेंड चैप्टर, दैट इज GSM। ओके, so we have completed this complete part, that is if you will remember, then yesterday I think we have done with the security part, that was A3, A5 and A8 algorithms. Okay, and we also came to know that the security is an important aspect of any architecture, any system, okay, or any management system. So the security is very, very important. Okay, and in order to secure our system, we have these algorithms. Okay, from these algorithms we are going to achieve confidentiality, we are going to achieve authentication, we are going to achieve so many things, so many security aspects we can achieve from these algorithms. Okay, it was also seen that with the help of E3 algorithm you can perform or you can do the authentication part. Then A5 algorithm was used for generation for the generation of cipher keys, I think so. उल्टा है शायद, मैं उल्टा बोल रहा हूँ। A8 algorithm, हाँ, तो A8 algorithm is used for the generation of cipher keys, and A5 algorithm is used for the what we say. Okay, याद है किसी को? A3 for authentication, then for encryption purpose A5 algorithm, and for the generation of cipher keys there is A8 algorithms. Okay, so we had a discussion about this algorithm in the last session. Now let us move to the next part, that is GPRS part. Okay, that GPRS part, as I told you, that okay, this is important one. Now onwards we are having, you know, main three topics only which are remaining from this particular chapter. We have covered the major part. Let me show you with the help of the syllabus first. We have covered the major part. Actually, the main question asked from this particular topic only, that is from the GSM only. Okay, so this complete part consists of the GSM and its terminologies, okay, and its concept. Okay, so we have gone through the GSM mobile services, then its architecture, then its interfaces, then their protocol, then the localization differently, then calling differently. We have seen the two cases. Okay, in handover we have seen four different types of handover which are possible in the GSM. Then we have seen the security part. In security we have seen these three algorithms. Okay, so this was a complete module, or we can say the complete package of the GSM, okay, that we have covered till last session. Okay, now moving towards the next one, we are going to learn these three topics. The first is GPRS. Okay, the very first thing we'll learn about the GPRS, what is GPRS? GPRS is nothing but the general packet radio services. Okay, you know, as I told you that earlier, in earlier days we used to call GPRS as a data services ko hum log GPRS bola karte the. Yani bolte na bhai apna internet chalu karo, ab kisi ko bolte apna internet chalu karo, to pehle hum log bolte the ki bhai apna GPRS chalu karo. Theek hai, so GPRS chalu karna matlab apna mobile ka data on kar rahe, theek hai, to usse fir use kare. सो जी पी आर एस सर्विसेज कब, कैसे और उसका उसका स्ट्रक्चर क्या है, तो विल सी द आर्किटेक्चर ऑफ द GPRS. ओके, उसके जो आर्किटेक्चर है वो देखेंगे, उसको थोड़ा एक्सप्लेन करना सीखेंगे. ठीक है, एवरी टाइम आई एम टेलिंग यू एंड आई एम अगेन अगेन आई एम वार्निंग यू दैट के प्लीज प्लीज कंसिडर द डायग्राम्स. ओके, प्लीज नोट डाउन द डायग्राम, प्लीज प्रैक्टिस द डायग्राम. ओके, इफ यू अंडरस्टैंड द डायग्राम एंड इफ यू नो हाउ द डायग्राम इज वर्किंग, then you can write down the answer of any question, literally any question. Okay, so this is the subject in which you will find lot of diagrams, and from those diagrams you will be able to write down the answer very, very easily. Okay, as we have gone through the GSM part, so in GSM we know the architecture. ab main dekho itni itni bar repeat ho gaya hai ki I hope agar main kisi ko bolu ki GSM architecture ka diagram banao to wo draw karna aana chahiye. theek hai, because we have gone through many topics ऑफ जी एस एम आर्किटेक्चर, तो हर किसी को अभी एटलीस्ट याद हो गया होगा कि मोबाइल स्टेशन है, देन BTS है, देन BSC है, देन MSC है. MSC को कनेक्टेड उसके HLR, VLR, AUR, EIR, ओके, एंड देन एक और है OMC. ओके, सो ये पांच मॉड्यूल उसको कनेक्ट होते हैं. ठीक है,
और उसके बीच में इंटरफेसेस हैं, UM इंटरफेस है, देन ABIS इंटरफेस है, देन A इंटरफेस. दीज आर द थ्री इंटरफेसेस विच आर इंपॉर्टेंट एज फार एज द GSM आर्किटेक्चर इज कंसिडर्ड. एंड वी टॉक अबाउट द इंटरफेसेस, व्हेन वी टॉक अबाउट द इंटरफेसेस देन वी आर हैविंग दिस थ्री मेन इंटरफेसेस. ओके, तो ये डायग्राम, ये इंटरफेसेस हर किसी को के माइंड में प्रिंट हो चुका होगा, आई होप सो. ठीक है, अगर नहीं हुआ है तो आपको उसके बारे में सोचना पड़ेगा. ठीक है, वैसे ही वी हैव नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज GPRS. ओके, दैट इज जनरल पैकेट रेडियो सर्विसेज. जनरल पैकेट रेडियो सर्विस एंड दिस पर्टिकुलर सर्विस इज प्योरली बेस्ड ऑन द पैकेट स्विचिंग डेटा नेटवर्क. ठीक है, इसको हम लोग सर्किट स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग, अगर आपको पढ़ना है तो यू कैन फाइंड माई ब्लॉग, आई विल शेयर इट सून ऑन द व्हाट्सएप, सो यू कैन रीड द डिफरेंस बिटवीन द डिफरेंशिएशन बिटवीन द सर्किट स्विचिंग एंड पैकेट स्विचिंग. ठीक है, सो बेसिकली ये आपका पैकेट स्विचिंग नेटवर्क है. Okay, so what are the different topics which are remaining in our in this particular topic, that is the second chapter में हमारे कौन से topic बचे हैं ये हमको देखना था. तो ये हम लोग एक topic आज करेंगे, उसके बाद में we have two more topic, that is UTRN, उसको हम लोग अपनी language में उतरन भी बोलते हैं. ठीक है, उतरन, that is UMTS, Terrestrial Radio Access Network, तो UTRAN, so that is also one network. Okay, and we have, that is UMTS core network, okay, which is a sub part of this Uttaran. ठीक है, तो देखो Uttaran का जो full form है वो है U for UMTS, T for terrestrial, R for radio, A for access, N for network. तो UMTS terrestrial radio access network Uttaran. Okay, and जो UMTS बोला हूँ तो UMTS का अलग से भी explanation है, उसका अलग से भी diagram. ठीक है, the most interesting thing is that for GPRS we have one diagram samjho, answer likh lo. For Uttaran we have one diagram samjho aur likh lo, and for UMTS we have one diagram. theek hai, so for all the topics we are having particular diagrams with us, so you can just go through the diagram, you can just understand the diagram, you can write down the answer of those questions very very easily. Okay, I hope you people are understanding what I was trying to say you people. Okay, so with this let us start. Acha, ye hum log complete kar lenge, then we'll be able to complete the second chapter. Okay, and in the first week of September, August ke baad mein September aata hai. Okay, so in the first week of September you are having your first UT, that is UT1 aapke rehne chahiye, jiske andar aapke first two complete chapter aap log ka aayenge. Theek hai, and maybe aaj ho sake to hum log isko aaj hi finish kar denge, aur nahi hua to fir ek lecture aur uske liye required hoga, to ye will be able to complete this particular topic, that is the second chapter complete honga aapka. And then we'll be starting with the third chapter. ठीक है, so third और fourth और fifth और sixth जो बहुत ज़्यादा इन लोगों ने दिया है, content बहुत ज़्यादा actually आपके इसमें, so हम लोग को इसको जल्दी से कम्प्लीट करके third chapter में move होना है. third chapter भी काफ़ी बड़ा है आपका. ठीक है, तो चलो ये हम लोग इसको अभी बंद करते हैं, एंड विल स्टार्ट विद द GPRS. एंड आई होप दैट यू विल अंडरस्टैंड दिस GPRS ऑल्सो, बिकॉज इसके अंदर कुछ ज़्यादा यू विल नॉट फाइंड एनी कॉम्प्लेक्सिटी, कुछ ज़्यादा इसमें नहीं है, आप लोग आराम से इसको समझ सकते हैं. ठीक है, लेट मी सी यू हैव एनी क्वेश्चन. नहीं ना, कॉन्फिडेंशियल. अच्छा, आप लोग उस टाइम पे आंसर किए थे. ठीक है, हाउ मेनी, 15 माइनस 2, 13 स्टूडेंट्स. चलो कोई बात नहीं. ओके, नाउ लेट इज मूव टू द GPRS 1. लेट मी स्टार्ट विद द स्लाइड शो, शिफ्ट F5. ओके, सो बेसिकली योर GPRS नथिंग बट द जनरल पैकेट रेडियो सर्विस. ओके, यू नीड टू रिमेंबर द फुल फॉर्म ऑफ दिस GPRS, General Packet Radio Service. Okay, now what is this? Let us understand. It is more flexible and powerful data transmission. देखो ये calling विलिंग की बात नहीं किया इसमें, सबसे पहले बात किसकी किया, data की, because I told you कि ये जो है थी आपका data service थी. ठीक है, from this GPRS you will be able to use the data service actually. Okay, and it is fully packet oriented switching. Okay, as I told you, you know, we have two types of switching, one is the circuit switching and second is the packet switching. ठीक है, you can find my blog, let me show you if it is there. See, this is my blog. Okay, so I will send it to you, you can later you can read it. Okay, I have differentiated with the help of these parameters like history of the technique, then cost, then reliability, then uske baad mein teen hi point pe rakha tha aur last mein conclusion tha. So I put this particular post on in 2013, aaj se 8 saal pehle ki baat hai. ठीक है, तो ये आप लोग बाद में देख सकते हैं. ठीक है, सो सर्किट स्विचिंग, पैकेट स्विचिंग का आपको मैं छोटा सा ओवरव्यू ये दे दूं कि बेसिकली जो सर्किट स्विचिंग है आपका, ये टेलीफोन नेटवर्क में ज़्यादा यूज़ होता था. ठीक है,
आपका जो सर्किट स्विचिंग है वो टेलीफोन नेटवर्क में पहले ज़्यादा, जैसे फॉर एग्जांपल आपके लैंडलाइन फोन्स थे, ठीक है, सो इन लैंडलाइन फोन यू नीड अ पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल आई हैव अ लैंडलाइन फोन एंड एम कॉलिंग टू समवन एल्स, ओके, मैं यहाँ से जब कॉल करूँगा तो कनेक्शन यहाँ से इस्टेब्लिश होगा, सीधा कनेक्शन जो भी मतलब वाया वाया तो जाना ही है, बट माय कनेक्शन विल गेट एस्टैब्लिश टिल माय डेस्टिनेशन, ठीक है. तो पूरा एक पॉइंट टू पॉइंट एक डेडिकेटेड लाइन मुझे अलॉट होगी और मैं उसके ऊपर बात करूंगा, ठीक है. तो उसमें फिर इवेज ड्रॉपिंग नहीं होंगी, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा एंड सो ऑन, ठीक है. बाद में जब पैकेट ओरिएंटेड स्विचिंग आई, यानी इसको हम लोग बोलते हैं पैकेट स्विचिंग, तो इसके अंदर आपका डेटा पैकेट में डिवाइड होकर जाने लगा, ठीक है. आपके डेटा को पैकेट में कन्वर्ट करके, मतलब टुकड़े करके पैकेट में कन्वर्ट करके फिर डेटा का पैकेट के थ्रू डेटा जाने लगे. सो दीज आर द टू डिफरेंट टेक्नोलॉजी, यू विल लर्न अबाउट इट. आप इसमें तो नहीं है लेकिन आप लोग अलग से पढ़ सकते हैं. इसके पहले कंप्यूटर नेटवर्क में ये टॉपिक हुआ करते थे, व्हाट इज सर्किट स्विचिंग, व्हाट इज पैकेट स्विचिंग, अब वो सब निकाल दिया एक्चुअली उसने. सो इट इज एक्सपेक्टेड दैट कि आप लोग ये चीज़ें इन्फॉर्मेशन खुद ही निकाल सकते हैं, इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ओके. सो द जनरल पैकेट रेडियो सर्विस, ओके. सो ये हम लोग को ध्यान में रखना है कि दिस इज द पैकेट ओरिएंटेड स्विचिंग, नॉट सर्किट ओरिएंटेड स्विचिंग, ठीक है. दिस इज पैकेट ओर आर डेटा विल बी डिवाइडेड इनटू पैकेट एंड देन इट विल बी सेंड टू द डेस्टिनेशन. द GPRS प्रोवाइड्स पैकेट मोड ट्रांसफर फॉर एप्लीकेशन, ओके. वी आर हैविंग लॉट ऑफ एप्लीकेशन लाइक क्रोम एंड अदर एंड वी आर यूजिंग डेटा, वी आर यूजिंग इंटरनेट, ठीक है. सो आर डेटा वट एवर वी आर सेंडिंग, फॉर एग्जाम्पल वी हैव लॉग इन फॉर्म, ओके, एंड वी हैव पुट आर यूजर नेम, वी हैव पुट आर पासवर्ड, ओके. सो आफ्टर सबमिट, आफ्टर क्लिकिंग ऑन द सबमिट बटन, वॉट विल बी डन, दिस टू डेटा, दिस टू क्रेडेंशियल विल बी सेंट ओवर द विल बी सेंड बाई द एप्लीकेशन, ठीक है. सो हमारे एप्लीकेशन ने क्या किया, इन दोनों क्रेडेंशियल्स को क्या किया, इन्फॉर्मेशन को उठा के फॉरवर्ड किया, डेस्टिनेशन पे फॉरवर्ड किया. तो वॉट दे आर यूजिंग दिस काइंड ऑफ डेटा लाइक GPRS. वी हैव अ प्रोविजन ऑफ मोर एफिशिएंट एंड द चीपर पैकेट ट्रांसफर सर्विस फॉर टिपिकल इंटरनेट एप्लीकेशन, ओके. सो वी हैव लॉट ऑफ एप्लीकेशन लाइक क्रोम, वी हैव एप्लीकेशन लाइक दोज एप्लीकेशन विच यूजेस द those application which are uses which uses the internet, okay, like gmail ho gaya, chrome ho gaya, aur fir aapka drive ho gaya. So these are the, you know, internet applications use karne wali matlab applications. The main benefit of for users of the GPRS is the always on characteristics, you know. आपको अगर याद, आपने शायद देखा होगा कि नहीं, आपको मुझे नहीं पता, लेकिन पहले इंटरनेट यूज़ करने के लिए हम लोग को बहुत सारे सेटिंग्स चाहिए रहती थी. एयरटेल वाला हमको एक मैसेज सेंड करता था, वो सेटिंग मैसेज या जिसको बोलेंगे उसको इंस्टॉल करना पड़ता था, तो वो मैसेज के थ्रू कुछ फाइल्स आती थी, उसको सेव करना पड़ता था, वो सेव करते थे तो वो इंस्टॉल हो जाता था, उसके बाद में फिर आपका इंटरनेट शुरू होता था. यानी थोड़ा सा मतलब उसके लिए झमेला था पहले. अब हमारे पास में ऐसा है कि नाउ इट इज़ द ऑलवेज ऑन कैरेक्टरिस्टिक्स, ओके. ऑलवेज ऑन द, आपने खाली बस ऑन किए. ऑलवेज ऑलवेज ऑन का मतलब ये है कि वैन यू जस्ट enabled your GPRS service, so it will, you don't have to set up anything, okay. You don't have to set up anything like कि आपको कुछ IP address set करना है, आपको कुछ ये setting करना है, configure करना है, not like that. It is always on service, okay. आपने just data network on किए and you can start downloading and uploading of the data, ठीक है. तो ये इसको उसने बोला है always on characteristics, okay. आगे बढ़ते हैं, ठीक है. Concept of GPRS, इसमें कुछ सिस्टम, इसमें देखो, इसके अंदर अपने काम की कोई चीज़ नहीं. आगे बढ़ते हैं. जो मैंने आपको बताया GPRS के बारे में स्टार्टिंग का छोटा सा इंट्रोडक्शन, वो ये है, ठीक है. इसका नाउ कमिंग टू द आर्किटेक्चर, ओके. दिस इज कॉल्ड एज GPRS आर्किटेक्चर रेफरेंस मॉडल, या कभी कभी GPRS रेफरेंस मॉडल, या GPRS आर्किटेक्चर, या GPRS मॉडल, ठीक है. इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम यू विल फाइंड टू न्यू एंटिटीज, ओके. Now just focus, everyone who is present in the lecture, please focus on this particular topic. As I told you that if you understand the diagram, then you can write down the answer of any question. ठीक है, मतलब उस question का answer आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं. अगर diagram नहीं समझे तो भूल जाओ फिर, ठीक है. So now just focus, try to focus on this particular diagram, that you will find lot of entities are there which were there in the GSM only, okay. You will find this particular entity, that is mobile station, it was present in the GSM also. We are having BSS, okay. You know, BSS were present in the GSM also. It was the combination of BTS plus BSS, you also know that, okay. So BSS bhi hamara tha pehle.
उसके बाद में हमारे पास में MSC है, ठीक है। MSC भी हमारे पास पहले था, दैट इज मोबाइल सर्विसेज एंड स्विचिंग सेंटर, ओके, या फिर मोबाइल स्विचिंग सेंटर, ऐसा भी आप लोग बोल सकते हैं। तो मोबाइल स्विचिंग सेंटर भी है हमारे पास में, एंड वी हैव टू मोर डेटा बेसिस लाइक HLR, VLR, EIR, GR, ओके। सो दीज आर दी यू नो डेटा बेसिस विच आर रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू हैव द डेटा यू नो अपडेटेड डेटा ऑफ यूजर, देयर सर्विसेज, देयर सब्सक्रिप्शन, देयर लोकेशन, एवरीथिंग इज टू बी अपडेटेड इन दीज पर्टिकुलर डेटा बेसिस, ओके। अब हमारे पास में यहाँ पर जो दो तीन चीज़ें हैं, खाली दो एंटिटीज है जो कि यहाँ पर न्यूली एडेड है, ठीक है, उसको इस तरीके से मैनेज किया है कि वो आपका GPRS आर्किटेक्चर बन गए, ठीक है। नाउ व्हाट आर दोज टू एंटिटीज? दीज टू एंटिटीज आर SGSN एंड सेकेंड इज GGSN, ओके। जस्ट फोकस ओवर हियर, ओके, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, वी हैव ओनली टू एंटिटीज which are added into the existing GSM architecture in order to have your GPRS architecture, ठीक है। मैंने क्या बताया था आपको, देखो स्टार्टिंग के फर्स्ट लेक्चर में आपका GSM कब आया, सेकेंड जनरेशन से, ठीक है। सेकेंड जनरेशन में आपका डिजिटल कम्युनिकेशन स्टार्ट हुआ, ठीक है, तो सेकेंड जनरेशन से आपका GSM भी स्टार्ट हुआ, ठीक है, तो सेकेंड जनरेशन से ही आ गया। लेकिन सेकेंड जनरेशन मतलब GSM के अंदर आपका GPRS फैसिलिटी मतलब प्रॉपर नहीं थी, ठीक है। उसको प्रॉपर करने के लिए फिर इन्होंने क्या किया, उसके अंदर GPRS को ऐड किया, यानी कि सेकंड जनरेशन सिस्टम प्लस GPRS दोनों को मिला के उन्होंने तीसरा सिस्टम बनाया था, अगर आपको याद होगा तो, वो सिस्टम था आपका 2.5G नेटवर्क, ओके। दैट कम्युनिकेशन नेटवर्क, दैट टेलीकम्युनिकेशन जनरेशन वॉज 2.5G, ओके। तो हाउ दैट 2.5G वॉज फॉर्म, 2.5G इज इक्वल टू सेकेंड जनरेशन, दैट इज जनरेशन 2G प्लस GPRS नेटवर्क, GPRS आर्किटेक्चर, दोनों को कंबाइन करके आपका बना 2.5G, ओके। तो मतलब आपका 2.5G वाज हैविंग द कैपेबिलिटी ऑफ यूजिंग द डेटा नेटवर्क एंड कैन इजीली ट्रांसफर द डेटा फॉर ऑल द एप्लीकेशन विच यू यूज लिटरली फॉर द लाइक यू हैव अ क्रोम, लाइक यू हैव अ जीमेल एंड ऑल दैट एप्लीकेशन विच आर यूजिंग फॉर एक्सेसिंग द इंटरनेट, ओके। अब यहाँ पर जो हमारी दो एंटिटी है वो कौन सी है, जो दो एंटिटी है वो है आपके सामने है। द फर्स्ट इज SGSN, मैं इसको मार्क कर लेता हूँ, एक तो है SGSN और दूसरी है GGSN, ठीक है। द GGSN इज द गेटवे GPRS सपोर्ट नोड, रिमेंबर दिस इज द वाइवा क्वेश्चन अगेन, व्हाट आर द टू एलिमेंट्स विच हैज बीन एडेड इनटू द GPRS नेटवर्क अपार्ट फ्रॉम द GSM नेटवर्क, ठीक है। GSM नेटवर्क की एंटिटीज के अलावा कौन सी दो एंटिटीज है जिनको GPRS आर्किटेक्चर ने अपने इसमें ऐड किया है, ठीक है। सो दीज टू एंटिटीज आर द फर्स्ट वन, दैट इज GGSN गेटवे GPRS सपोर्ट नोड, गेटवे GPRS सपोर्ट नोड, हम लोग आएंगे इसके ऊपर अभी। और सेकंड है SGSN, ठीक है। SGSN इज नथिंग बट द सर्विंग गेटवे सपोर्ट नोड, सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, ठीक है। यहाँ पर गेटवे GPRS सपोर्ट नोड एंड यहाँ पर है सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, देखो देख ही लेते हैं एक बार, सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, ठीक है, सर्विंग गेटवे नहीं है बल्कि सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड ही, ठीक है। तो अब दोनों का काम है। अच्छा देखो, अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से यहाँ देखेंगे ना, तो हम लोग को थियोरी पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, थियोरी पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना सिंपल आपको लगेगा, ठीक है। चलो एक बार हम लोग ट्राई करते हैं, फिर उसके बाद में रीड करते हैं। पहले हम लोग डायग्राम के थ्रू ही एंड आई विल ट्राई टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ द वर्किंग ऑफ दिस GPRS बाय मींस ऑफ दिस डायग्राम ओनली, ओके। अदरवाइज नहीं समझा तो फिर हम लोग फिर थियोरी में घुसेंगे, बिकॉज थियोरी रीड करना फिर उसको एक्सप्लेन करना आई डोंट लाइक दैट थिंग, बट स्टिल मजबूरी है, हम लोग को वी हैव टू टेक द इंपॉर्टेंट पॉइंट फ्रॉम द थियोरी, सो इसलिए हम लोग को रीड करना होता है, ठीक है। नाउ कमिंग टू दिस GPRS वन, ओके, एज यू कैन सी दिस इज द GPRS गेटवे सपोर्ट नोड, कहाँ पर है, ओके, सो दिस इज द GGSN गेटवे GPRS सपोर्ट नोड। जहाँ बात गेटवे की आ जाती है तो आपको हमेशा गेटवे ऑफ इंडिया याद आना चाहिए, ठीक है। और जहाँ गेटवे ऑफ इंडिया आपको याद आया तो आपको ये भी याद आना चाहिए कि दिस इज द गेटवे फ्रॉम विच यू कैन कम इन और कैन गो आउट, ठीक है। इंडिया में एंट्री के लिए गेटवे ऑफ इंडिया, बाहर जाने के लिए भी गेट ऑफ इंडिया। तो वैसे ही आपको अगर अपने इस नेटवर्क से पैकेट डेटा नेटवर्क में जाना है, ठीक है, बिकॉज यू नो इट इज कनेक्टेड, यूअर GGSN इज कनेक्टेड टू द PDN, एंड व्हाट इज PDN,
where PDN is the packet data network. ओके, यही वो सोर्स है जहां से आपको पैकेट का मतलब पैकेट डेटा प्रोवाइड होगा, यही वो सोर्स है जहां से यू विल बी एबल टू रिसीव द डेटा सर्विसेज. आप अपने वहां से लोगे और अपने मोबाइल स्टेशन को प्रोवाइड करोगे. देखो ये भाई साहब जो है ना गेटवे, तो ये यहाँ से क्या करेगा, पैकेट डेटा नेटवर्क से नेट लेगा और नेट लेके फिर आपका SGSN. SGSN क्या करेगा, देखो इसका नाम में ही है सर्विंग, ठीक है, नाम में ही है सर्विंग, सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड. मतलब जो इसकी सपोर्ट नोड्स है जो कि मोबाइल स्टेशन है या इसके बाद वाले जो नोड है, इनको ये GPRS क्या कर रहा है, सर्व कर रहा है, सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड. तो द नेम इटसेल्फ इंडिकेटिंग एंड एक्सप्लेनिंग इट्स टास्क. ओके, तो यहाँ से इसने इंटरनेट लिया, इंटरनेट लेके इसने SGSN को दे दिया. अब SGSN को देने के बाद में SGSN क्या करेगा, उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा. कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेगा, बाय मीन्स ऑफ ऑथेंटिकेशन, EIR एंड ऑल दैट. इट विल पास इट टू द BSS. ठीक है, BSS में पहले आ गया आपका BSC आ गया स्टार्टिंग में. ठीक है, तो BSC आ गया, BSC के बाद में आपका आ गया BTS, और BTS के बाद में आया आपका मोबाइल स्टेशन. तो आपका आपका जो डेटा नेटवर्क है, डेटा नेटवर्क यहाँ से BSC को गया, BSC ने BTS को दिया, और BTS ने दिया मोबाइल स्टेशन को, और आपने इंटरनेट यूज करना शुरू कर दिया. ठीक है, सो देखो जो दो नोड हम लोग ने यहाँ पर ऐड किए हैं, दैट इज GGSN गेटवे GPRS सपोर्ट नोड. ठीक है, बहुत सिंपल है, गेटवे GPRS सपोर्ट नोड. एंड द सेकेंड वन इज SGSN सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड. तो ये जो आगे के जो तीन कैरेक्टर है उनका फुल फॉर्म सेम रहेगा, GPRS सपोर्ट नोड, GPRS सपोर्ट नोड. ठीक है, G फॉर गेटवे, S फॉर सर्विंग. ठीक है, इतना आपको याद में रखना है. ठीक है, अगेन बोल रहा हूँ, ये बार बार क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछते हैं. ठीक है, ओके, सो इतनी बात तो समझ में आ गई कि GSM के अपार्ट फ्रॉम द GSM वी हैव टू मोर एलिमेंट्स, वी हैव टू मोर एंटिटीज विच वी हैव एडेड इन टू द GPRS आर्किटेक्चर रेफरेंस मॉडल. ओके, एंड दोज टू एंटिटीज आर GGSN एंड सेकेंड इज SGSN. वाई आई एम नेमिंग GGSN फर्स्ट, बिकॉज द GGSN इज द वन एंटिटी, इज द एंटिटी विच इज टेकिंग द डेटा फ्रॉम द PDN, दैट इज पैकेट डेटा नेटवर्क से डेटा ले रहा है वाया इंटरफेस GI. ठीक है, आपको ये भी एग्जाम में मैंशन करना पड़ेगा. आपको ये भी पूछा जा सकता है कि GGSN और PDN ये दोनों के बीच में इंटरफेस कौन सा है, तो वी हैव अ GI इंटरफेस. ओके, सो यहाँ पर देखो कुछ न्यू इंटरफेसेस मेंशन किए गए हैं, जैसे कि GN इंटरफेस है, GN इंटरफेस है. ठीक है, तो GN इंटरफेस समझ लो आप, यहाँ पर आप यहाँ पर हम लोगों ने किए GB इंटरफेस BSS और SGSN के बीच वाला है, यहाँ पर दोनों के बीच का इंटरफेस अलग है. तो इस तरीके से यहाँ पर हमारे पास में कुछ इंटरफेसेस है. ठीक है, तो ये न्यू कुछ न्यू इंटरफेसेस है और दो न्यू एलिमेंट्स और दो न्यू एंटिटीज हम लोग ने ऐड किया है इन द GPRS आर्किटेक्चर रेफरेंस मॉडल. ठीक है, आई होप कि आपको ये चीज़ थोड़ी सी समझी होगी. अभी पहले पहले मुझे बताओ यहाँ तक थोड़ा समझा आप लोग को, हम लोग गो थ्रू करते हैं वॉट एवर वी हैव पुट इन टू द थियरी पार्ट. सो विल टेक आउट सम और विल ट्राई टू एक्सट्रैक्ट फ्यू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फ्रॉम दोस थियरी स्लाइड, बट स्टिल यहाँ तक इसमें से आपको थोड़ा समझा पहले मुझे बताओ. ओके, ठीक है, गुड. अब बढ़ते हैं हम लोग आगे. ठीक है, यहाँ पर आने के बाद में अब हम लोग यहाँ देखते हैं कि क्या क्या ऐड किए इन लोग ने और उसका कुछ उसके देखो मैंने जो स्लाइड में जो मेंशन किया हो ना वो स्लाइड में मैंने उन लोग के कुछ टास्क मेंशन किया हूँ. ठीक है, सो दैट आपको एकदम ज़्यादा बुक से पढ़ने की जरूरत ना पड़े, आप लोग इजीली यू कैन गेट इट फ्रॉम देयर ओनली. ठीक है, सो लेट स्टार्ट विद दिस स्लाइड. द GPRS आर्किटेक्चर वॉट एवर आई हैव शोन यू राइट नाउ इट इंट्रोड्यूसेस टू न्यू नेटवर्क एलिमेंट. ओके, अभी ये स्टेटमेंट तो आप लोग खुद से लिख ही सकते हैं. ठीक है, ओके, सो वी हैव टू न्यू एलिमेंट. ओके, विच आर कॉल्ड एज नेटवर्क एलिमेंट, हम लोग ने यहाँ पर मैंशन किया दीज आर नेटवर्क एलिमेंट्स. ओके, विच आर कॉल्ड GPRS सपोर्ट नोड. ठीक है, तो ये एक चीज कॉमन रहेंगे दैट इज GSN एंड बेसिकली दीज आर द राउटर्स. ओके, बेसिकली दीज आर द राउटर्स वन हो गया. All GSN, that is all GPRS support nodes are integrated into the standard GSM architecture. मैंने क्या बताया आप लोग को,
स्टैंडर्ड जेएसएम आर्किटेक्चर था उसके अंदर ये दो नेटवर्क नोड को घुसाए हैं, ठीक है। इसमें ये दो न्यू नेटवर्क एलिमेंट को हम लोगों ने ऐड किए हैं, स्टफ किए हैं, ठीक है। तो ये अंदर जो हम लोग ने इंसर्ट किए हैं तो उसके बाद में फिर आपका जीपीआरएस फॉर्म हुआ। अच्छा क्या क्या बोल रहे हैं, ऑल जीएसएम्स आर इंटीग्रेटेड इनटू द स्टैंडर्ड जीएसएम आर्किटेक्चर जो हम लोग ने देखा, एंड मैनी न्यू इंटरफेसेस हैव बीन डिफाइंड, ठीक है। यू कैन फाइंड यहाँ पर आपको देखो बहुत सारे इंटरफेसेस दिखेंगे, जी आई, जी एन, जी बी, ओके। तो दीज आर दी न्यू इंटरफेसेस विच वी हैव डिफाइंड ओवर ईयर बिकॉज वी आर हैविंग फ्यू न्यू एलिमेंट्स, और वी कैन से टू न्यू नेटवर्क एलिमेंट्स आर देयर, सो फॉर दैट पर्पज वी हैव एडेड फ्यू इंटरफेसेस ऑल्सो, ओके। तीन न्यू इंटरफेसेस देखने में आया, जी बी, जी एन एंड जी आई, ओके। और दो न्यू एलिमेंट्स, नेटवर्क एलिमेंट्स दिखे, एक जी जी एस एन और दूसरा है एस जी एस एन, ठीक है। याद रखो ये चीज, याद रखने की, ठीक है। नाउ कमिंग टू, हम लोग बात कर रहे थे, फर्स्ट नेटवर्क एलिमेंट इज जी जी एस एन, गेटवे जी पी आर एस सपोर्ट नोड, इज द यूनिट बिटवीन जी पी आर एस नेटवर्क एंड द एक्सटर्नल पैकेट डेटा नेटवर्क। देखिए वही चीज मैंने आप लोगों को बताया हूँ, इज द यूनिट बिटवीन, मैं आपको यहाँ पे इसको हटा लेता हूँ थोड़ा सा, हाँ। तो वी कैन से यहाँ पर जो हमारा है, तो दिस इज द यूनिट बिटवीन, ये जो आपका जीजी, आपका जीजी एसएन है, दिस इज द यूनिट बिटवीन द पैकेट डेटा नेटवर्क एंड योर स्टैंडर्ड, आपका जो जीएसएम नेटवर्क है, दोनों के बीच में एक गेटवे है, ठीक है। तो दोनों के बीच में गेटवे है और उस गेटवे के थ्रू ही दिस पर्टिकुलर सिस्टम, और सिस्टम के अंदर हमारे मोबाइल, आप लोग यहाँ पर बैठे हो, दैट इज यू आर द मोबाइल, ठीक है। तो यू पीपल वॉन्ट टू यूज द जीपीआरएस सिस्टम, यू वॉन्ट टू यूज द डेटा नेटवर्क, यू विल बी रिक्वेस्टिंग टू द बीएसएस, देन बीएसएस विल सेंड रिक्वेस्ट टू द एसजीएसएन, एसजीएसएन क्या करेगा, रिक्वेस्ट सेंड करेगा आपके जीजीएसएन को, और ऑथेंटिकेशन के लिए आगे देखते हैं क्या है। क्या हुआ, कुछ हुआ नहीं लग, तो कोई ऐड हुआ, ओके। नाउ दिस नोड कंटेन राउटिंग इंफॉर्मेशन, ये जो हमारा गेटवे जीपीआरएस सपोर्ट नोड है, इसके पास में क्या क्या होता है, उसके कुछ मैंने देखो जितने भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर मैंने ऐड किया हूँ, सो मैंने एकदम शॉर्ट में ऐड किया हूँ, सो दैट यू विल अंडरस्टैंड एंड यू विल रिमेंबर दोज थिंग, बिकॉज यू रिक्वायर्ड इट फॉर राइटिंग इनटू द एग्जामिनेशन एंड यू रिक्वायर्ड इट फॉर वाइब ऑल्सो, ठीक है। सो दिस पर्टिकुलर नोड दैट इज जी जी एस एन कंटेन्स राउटिंग इन्फॉर्मेशन, राउटिंग कौन सा पैकेट आया, किधर गया, उसका एड्रेस क्या था, कौन से पोर्ट पर जाना, सो ऑल दोज इन्फॉर्मेशन राउटिंग की इसके पास में है। For the GPRS user, perform address conversion and encapsulation. Encapsulation आपको बताया मैंने, encapsulation is done at the center side, means adding headers and some kind of trailers and other control information when we are adding at the center side, that is called as encapsulation. And the same process in reverse is done at the receiver side, which is called as decapsulation. Address conversion यहाँ पर हमारा if required, okay. When the system is following any other kind of protocol, then at that place only you need the address conversion. For example, अभी आपका जो network था वो था IP4 में, IPv4 में था, but आपका जो packet जिस network में जा रहा है या जिस network में हो, जिस network वाला मतलब के क्या बोलेंगे उसको, जो network वाला access मांग रहा है कि मुझे data use करना है और वो IPv6 के अंदर है, for example, तो यहाँ पर आपको address conversion का, because your IPv4 is having the IP की जो लेंथ होती है, IP एड्रेस की जो लेंथ होती है, इट इज़ अराउंड कितनी होती है, 32 बिट का एड्रेस होता है ना आपका, IPv4 32 बिट का होता है, एंड आपका ये जो होता है आई थिंक 128 बिट का होता है, ठीक है। सो इसके लिए एड्रेस कन्वर्जन, ऐसे सिचुएशन में एड्रेस कन्वर्जन लगता है। सो दीज आर सम टास्क विच इज़ परफॉर्म बाई दी जी जी एस एन, ओके। मैंने इसलिए लिखा हूँ कि ये अगेन बार बार क्वेश्चन है, वॉट आर दी टास्क
which are performed by GGSN. Okay, that is gateway, GPRS support node, क्या क्या task perform करता है, ठीक है? तो routing information और address conversion, encapsulation which is done at this particular place, ठीक है? So ये हुआ आपका GGSN के बारे में. Coming to, अच्छा GGSN एक और काम करता है, is connected to external network via, मैंने उसी को explain किया हूँ, जो मैंने बोला हूँ उसी को explain करके यहाँ पे लिखा हूँ. सो यहाँ पर नई कुछ भी चीज़ आपको दिखेगी नहीं, जो मैंने बोला हूँ वही चीज़ आपको यहाँ पर दिखेगी, ठीक है? तो GGSN इज कनेक्टेड टू एक्सटर्नल नेटवर्क वाया द GI इंटरफेस. आपने देखा बीच में एक इंटरफेस थी एंड इट वॉज लाइक GI इंटरफेस एंड ट्रांसफर पैकेट टू द SGSN. अच्छा ये बंदा क्या करेगा, पैकेट यहाँ से उठाएगा और किसको फॉरवर्ड करेगा, ये पैकेट जो आपके पैकेट डेटा नेटवर्क से पैकेट आएंगे तो GGSN क्या करेगा, इट विल फॉरवर्ड दिस पैकेट टू द SGSN. बिकॉज सर्व करने वाला कौन बंदा है, अरे बोलो ना सर्व करने वाला कौन बंदा है, सर्व करने वाला बंदा आपका SGSN है. तो इट विल फॉरवर्ड द पैकेट टू द SGSN, ठीक है? एंड देन SGSN विल डिस्ट्रीब्यूट अमंग दी लोअर एंटिटीज, जो भी जहां भी फॉरवर्ड करना है उसके हिसाब से वो फॉरवर्ड करेगा, ठीक है? तो आपका SGSN कनेक्टेड था कौन से इंटरफेस से, द इंटरफेस वॉज GN इंटरफेस, ओके? तो ये हो गया आपका GGSN के बारे में शॉर्ट इंट्रोडक्शन, उसका काम, ठीक है? और उसके लोकेशन भी हम लोग देखी कहाँ पर था. नाउ कमिंग टू द, हाँ 5 मिनट बाकी है, विल ट्राई टू कंप्लीट दिस वन. द अदर न्यू एलिमेंट इज द सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, एज वी हैड अ डिस्कशन अबाउट दिस ऑल्सो, कि ये वाला जो हमारा है, वी हैव सेकेंड, आई कैन से वी हैव सेकेंड एलिमेंट दैट इज SGSN. ओके लेट मी शो यू विद द हेल्प ऑफ दिस पेन. Okay, so we have second element. I should not call it as an element. I can call it as a network element because this is a network element, and more precisely, we can call it as a router also. Okay, so this is the one router or this is the one network element which is there between the BSS and the GGSN. That is the gateway GPRS support node and BSS. Okay, so in between, we have SGSN that is serving GPRS support node. Okay. Now moving towards the serving GPRS support node, क्या काम करता है, शॉर्ट में मैंने लिखा हूँ, देखो ये जो है आपका इसके बारे में इंफॉर्मेशन लिखा हूँ, विच सपोर्ट द मोबाइल स्टेशन वाया द GB इंटरफेस. ओके तो भाई ये सब क्या कर रहे हैं, मोबाइल स्टेशन को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, मोबाइल स्टेशन को सपोर्ट वाया GB इंटरफेस. अच्छा हाउ एवर योर मोबाइल स्टेशन इज नॉट डायरेक्टली कनेक्टेड टू द SGSN, हाउ एवर योर मोबाइल स्टेशन इज नॉट डायरेक्टली कनेक्टेड विद योर SGSN. आपने देखा यह मोबाइल स्टेशन आपका यहाँ पर और SGSN यहाँ पर, फिर भी आपका SGSN इसको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, कैसे, वाया GB इंटरफेस, वाया UM इंटरफेस एंड विद द हेल्प ऑफ दिस BSS विच इज द कॉम्बिनेशन ऑफ BSC विच इज द कॉम्बिनेशन ऑफ BSC एंड द BTS. ओके एज यू ऑलवेज नो, ठीक है? सो ये इन दोनों मॉड्यूल की मदद से, ये दोनों इंटरफेस की वजह से SGSN आपके मोबाइल स्टेशन को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं. ओके और क्या है, एक बार देखते हैं, ज़्यादा नहीं है इसके बारे में, मैंने एकदम शॉर्ट में लिखा हूँ इसको. द SGSN दैट इज सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, फॉर एग्जांपल इट रिक्वेस्ट यूजर एड्रेस फ्रॉम द GPRS रजिस्टर, मतलब एक और रजिस्टर जो हमारे पास में यूज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं GPRS रजिस्टर. इट कीप्स ट्रैक ऑफ द इंडिविजुअल मोबाइल स्टेशन लोकेशन, तो हर एक का लोकेशन ये भी अपने पास में रखता है. हालांकि हमारे HLR एंड VLR काफ़ी है, बट स्टिल वी हैव वन मोर रजिस्टर जिसका नाम है GPRS रजिस्टर एज अ रिक्वायरमेंट. एज एन रिक्वायरमेंट वी कैन से कि भाई हमारा, हम लोग एक और रजिस्टर मेंटेन करते हैं, दैट इज GPRS रजिस्टर एंड इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर कलेक्टिंग बिलिंग इंफॉर्मेशन, परफॉर्म सेवरल सिक्योरिटी फंक्शंस सच एज एक्सेस कंट्रोल वगैरह वगैरह, ठीक है? तो बिलिंग की इंफॉर्मेशन के लिए, सिक्योरिटी फंक्शन परफॉर्म करने के लिए ये सब ये रिस्पॉन्सिबल है आपका सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड. वी हैव वन मोर रजिस्टर दैट इज GPRS रजिस्टर. तो ये कुछ इसके बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन होगी. तो ये दीज आर दी टू एलिमेंट्स विच वी हैव एडेड इनटू द एग्जिस्टिंग GSM नेटवर्क, ठीक है? ज़्यादा कुछ नहीं, आपको हर एक चीज़ यहाँ पर सेम है. देखो आपको यहाँ पर जो मिलेगा, तो मोबाइल स्टेशन सेम है, आपका VLR देखा हुआ है, EIR देखा हुआ है, HLR देखा हुआ है, MSC देखा हुआ है ना,
तो ये सब आपका देखा हुआ है। सिर्फ हमने दो एलिमेंट्स ऐड किया है, कौन से एलिमेंट, SGSN और GGSN, सिर्फ दो न्यू नेटवर्क एलिमेंट हम लोगों ने ऐड किया है। यू नो इट वाज द रिक्वायरमेंट सो दैट वी कैन टेक द डेटा फ्रॉम द PDN, इट विल टेक द डेटा फ्रॉम द PDN, इट विल पास इट टू द सर्विंग GSN एंड सर्विंग GSN विल डिस्ट्रीब्यूट अमंग द मोबाइल स्टेशन। ठीक है, तो ये बस खाली आर्किटेक्चर है, उसका आर्किटेक्चर आपको याद रखना है। ठीक है, सो दिस इज द GPRS आर्किटेक्चर रेफरेंस मॉडल एंड वी लर्न अबाउट द GPRS। ओके, तो अगर आपको डायग्राम अगर कहीं एग्जाम में अगर आता है GPRS के बारे में, शॉर्ट नोट्स में भी अगर आता है, देन यू कैन राइट डाउन द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन बाय जस्ट ड्राइंग दिस डायग्राम एंड एक्सप्लेनिंग अबाउट द टू नेटवर्क एलिमेंट। ओके, बिकॉज एवरीवन नोज अबाउट द मोबाइल स्टेशन BSS, MSC, VLR, HLR, यू डोंट हैव टू राइट अबाउट द HLR एंड ऑल दैट। ओके, you have to write down about the SGSN and GGSN because these are the two new element which has been added into the existing JSON architecture. I think that's the first bol diya humne. Yahan par hum log rukenge, stop, we will stop over here. Okay, अरे बोलो। ओके ठीक है, समझ में आया आप लोगों को GPRS के बारे में? कुछ तो समझा होगा GPRS के बारे में। ठीक है, देखो एटलीस्ट कम से कम आप लोग इतना समझ जाओ, डायग्राम समझ जाओ, कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स समझ जाओ, कुछ इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट समझ जाओ और कुछ टर्मिनोलॉजीज है वो समझ जाओ, ताकि कब आप लोग बाद में कभी अगर आप लोग जब पढ़े, इन केस अगर आप लोग पढ़ाई कर लेते हैं एग्ज़ाम के पहले, तो उस टाइम पे आपको ये चीज़ें समझने में दिक्कत नहीं आएंगी। आप लोग को लगेगा कि हाँ SGSN सर ने बताए थे, दिस इज अ सर्विंग GPRS सपोर्ट नोड, GGSN इज अ गेटवे GPRS सपोर्ट नोड। गेटवे का नाम गेटवे ऑफ इंडिया, गेटवे ऑफ इंडिया मतलब इन और आउट करने के लिए गेटवे ऑफ इंडिया यूज़ करते थे, वैसे ही GPRS सॉरी गेटवे GPRS सपोर्ट नोड से भी हम लोग इन और आउट कर सकते हैं, डेटा को ले सकते हैं, दे सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, ऑल दैट। ठीक है, और सर्विंग मतलब सर्व करना। ठीक है, सो दो एलिमेंट आपको हमेशा याद रहेंगे। ठीक है, तो मेरा हमेशा ये होता है कि एटलीस्ट कम से कम आप जो मेन टर्म्स है, जो मेन जो इम्पोर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है वो आप लोग